आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में कॉल आने पर आवाज़ नहीं आती है या फिर कॉल आने पर साउंड नहीं आता है तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में कॉल में साउंड नहीं आता है या फिर कॉल आने पर साउंड नहीं आता है तो इन दोनों प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए और सेटिंग में आने के बाद आएगा ये सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क या फिर बस मोबाइल नेटवर्क। तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद सिम 1 आएगा, सिम 2 आएगा। तो जिस सिम से आपका कॉल आता है या फिर जिस सिम में कॉलिंग में आपको प्रॉब्लम आती है उस सिम कार्ड पर क्लिक करिए। हम क्लिक करेंगे सिम 1 पे। अब उसके बाद ऊपर ये इनेबल आएगा, तो यहाँ पे इनेबल अगर आपका ये ऑन है तो इसे बंद करिए और ये ऑफ करने के बाद फिर से ऑन करिए। तो यहाँ पे ये ऑन करने के बाद नीचे वोल्टी कॉल्स आएगा, अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। अब नीचे इसके प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप आएगा, इस पर क्लिक करिए। अगर आपका 2G 3G सेलेक्ट है तो 4G सेलेक्ट करिए, या फिर अगर आपका फ़ोन है 5G तो ऊपर आएगा ये 5G 4G 3G 2G ऑटो। तो अगर ये आता है तो इस पर क्लिक करिए, इसे सेलेक्ट करिए। नीचे आएगा ये अब ऑपरेटर, तो ऑपरेटर पे क्लिक करिए। ऊपर ऑटो सेलेक्ट आएगा, ये ऑन है तो इसे बंद करिए। नीचे ऑफ आएगा, इस पर क्लिक करिए। फिर से ऑफ आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब ये नेटवर्क सर्चिंग लेगा तो कुछ सेकंड वेट करिए। तो जब आपका ये सिम कार्ड अपने आप नेटवर्क सेलेक्ट कर लेगा उसके बाद ऑटो सेलेक्ट ऑन करिए और ये ऑन करने के बाद बैक आइए। अब अपने फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड ऑन करिए, उसके बाद फ्लाइट मोड बंद करिए। यहाँ पे अब बैक आइए, सेटिंग में नीचे आएगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पे ये DND आएगा, डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस पर क्लिक करिए। अगर आपका ये DND ऑन है तो यहाँ पे DND बंद करिए। अब बैक आइए, यहाँ पे साउंड मोड आएगा, इस पर क्लिक करिए। अगर आपका ये वाइब्रेट या फिर साइलेंट मोड सेलेक्ट है तो इस पर क्लिक करिए और रिंगिंग सेलेक्ट करिए। और ये करने के बाद अब चेक करिए आपकी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। इनकमिंग कॉल साउंड आ रहा है, बट अगर आपकी प्रॉब्लम अगर ठीक नहीं होती है तो इसके लिए सेटिंग में नीचे आइए, एडिशनल सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आएगा नीचे आकर ये बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे रीसेट फ़ोन आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब आएगा ऊपर ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे क्लिक करिए। अब अपने फ़ोन का लॉक या फिर पासवर्ड एंटर करिए। उसके बाद नीचे फिर से रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे क्लिक करिए और ये करने से कुछ भी आपके फ़ोन से डिलीट नहीं होता है। तो ये हमने पहले से कर लिया है तो इसे कैंसिल करेंगे, बट आप इसे रीसेट करिए। और अगर आपके फ़ोन में ये नहीं आएगा तो रीसेट ऑल सेटिंग्स आएगा, तो रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए, फ़ोन का लॉक एंटर करिए। उसके बाद नीचे रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए। ये करने से भी कोई आपके फ़ोन का डेटा या फिर कुछ डिलीट नहीं होता है। तो रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करिए और ये करने के बाद यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम अब ठीक हो जाएगी, इनकमिंग कॉल साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।